पहले साड़ी चार चार फुट बाउंड्री हुई हुई है। जो इन्होंने प्लाट लिता उस तो पहला साड़ी बाउंड्री हुई हुई थी। इन्हों का फर्ज बनता से भी ये दीवार हुई हुई है, सानू इधर रस्ता मिलता, इन्हों ने सानू कोई पूछा नहीं। उल्टा असी अज मैं भी घर नहीं सी, साड़िया नूहां ती आई हैं सामने, देखो वो भी प्रेगनेंट औरत है, इन्होंने इट्टा चलिया बदमाशी दिखाई और बाहरों बंदे लिया। ਭਾਜੀ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਚੌਥੀ ਵਾਰ ਆ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਮਲਾ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਗੁੰਡੇ ਕਰਦੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਮੀਵੀਆਂ ਬਣੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਮੋਬਾਈਲਾਂ ਵਿੱਚ, ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਪਟਾਈਆਂ। ਜਦੋਂ ਮੁੰਡੇ ਸਾਰੇ ਕੰਮਾਂ 'ਤੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਟਾਈਮ ਆ ਕੇ ਕੰਧਾਂ ਢਾ ਜਾਂਦੇ, ਗੁੰਡੇ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ ਨੇ ਮੁੰਡੇ ਬਦਮਾਸ਼ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਮੋਬਾਈਲਾਂ ਸਾਡੀ ਚੈੱਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਅਤੇ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਕਸ਼ੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਖਸਰੇ ਨੰਬਰ ਨਹੀਂ, ਜ਼ਮੀਨ ਨੰਬਰ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਗਲੀ ਨੰਬਰ ਨਹੀਂ ਮਾਲਕਾਂ ਵੱਲੋਂ, ਅਤੇ ਉਹ ਸਾਡਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਸਾਡੇ ਨਕਸ਼ੇ ਘਰ ਪਿੱਛੇ ਸੱਚੋ ਨੇ ਫੇਰ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਉਹ ਸਾਡੇ ਨਕਸ਼ੇ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਉਹ ਕਾਗਜ਼ ਦੇਖੋ ਚੈੱਕ ਕਰੋ, ਉਹਨੇ ਬਿਲਕੁਲ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਕਾਗਜ਼ ਲਿਆਓ। ਪਹਿਲੇ ਸੇ ਦੀਵਾਰ ਸੀ, ਬਹੁਤ ਪੁਰਾਣੀ ਦੀਵਾਰ ਹੈ, ਕਿਆ ਕਰ ਦੀਏ, ਗੇਟ ਨਾ ਲਗੇ, ਕੱਲ ਨੂੰ ਯਹਾਂ ਬੱਚੇ ਬੈਠਤੇ ਹੈ ਖੇਲਤੇ ਹੈ, ਯਹਾਂ ਇਤਨੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਆਤੀ ਹੈ, ਇਹ ਇਤਨੀ ਬੜੀ ਫੈਕਟਰੀ, ਇਤਨੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਏਗੀ, ਇਹ ਹਮਲੇਦਾਰੀ ਹੈ, ਲੋਕੀ ਕੈਸੇ ਰਹੇਗੇ। ਬਾਰਿਸ਼ਾਂ ਪੈ ਰਹੀ ਦੋ ਤਿੰਨ ਦਿਨ ਤੋਂ, ਇੱਥੇ ਟੀਨਾ ਲਾ ਕੇ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਵੀਡੀਓ ਹੈਗੀ, ਟੀਨਾ ਲਾ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਚਾਦਰਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਰਾਤੋਂ ਰਾਤ ਬਾਰਿਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਅੰਦਰ ਸੀਗੇ ਆਪਣੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਰਾਤੋਂ ਰਾਤ ਦੇਖੋ ਤਾਜ਼ਾ ਗੇਟ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਅੜ ਕੇ ਖੜ੍ਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਾਨੂੰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੈਸੇ ਦੀਵਾਰ, ਹਾਂਜੀ, ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜੋ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰਾ ਉਹ ਦੇਖਦੇ ਕੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹਰਕਤ ਕੀਤੀ ਆ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਪਸ਼ਟ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਲੁਧਿਆਣਾ ਲਾਈਵ ਦੇਖਣ ਵਾਲੇ ਤਮਾਮ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ, ਮੈਂ ਵਿਸ਼ਾਲ ਕਪੂਰ। ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਊਗੀ ਲੁਧਿਆਣਾ ਦੀ ਨਗਰ ਨਿਗਮ ਬੀ ਜ਼ੋਨ ਦੀ। ਨਗਰ ਨਿਗਮ ਬੀ ਜ਼ੋਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਸਪੈਕਟਰ ਸਰਕਾਰੀ ਕੁਰਸੀਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਸੂਚਨਾ ਮਿਲਦੀ ਹੈ, ਵਿਜੇ ਨਗਰ ਟਿੱਬਾ ਰੋਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੌਜੂਦ ਹਾਂ, ਜੋ ਪਿੱਛੇ ਬੈਕ ਸਾਈਡ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਦੀਵਾਰ ਦਿਖ ਰਹੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਦਿਖ ਰਿਹਾ, ਉਸ ਫੈਕਟਰੀ ਦਾ, ਜਿਸਦੇ ਮਾਲਕ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਵੀ ਕੀਤੀ, ਜਿਸਦੇ ਮਾਲਕ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਨਗਰ ਨਿਗਮ ਦੋ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦੀ ਪਰਮਿਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੀ ਕਿਸੇ ਵੀ ਨਕਸ਼ੇ 'ਚ, ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਉਹਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਇਹ ਪਰਮਿਸ਼ਨ ਤੁਹਾਡੀ ਇਲੀਗਲ ਹੈ ਕਿ ਲੀਗਲ ਹੈ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਇਲੀਗਲ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਇੱਥੇ ਕੱਢ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਲੇਕਿਨ ਪੂਰਾ ਇਲਾਕਾ ਇੱਕ ਵਿਰੋਧ ਕਰ ਰਿਹਾ ਵੈ। ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਕੇ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਜਾਓਗੇ, ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਮੌਜੂਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਥਾਣਾ ਟਿੱਬਾ ਦੀ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਮੌਜੂਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਦੀਵਾਰ ਤੋੜ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਸਰਕਾਰੀ ਨਕਸ਼ੇ ਨੂੰ ਚੈਲੰਜ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਸਰਕਾਰੀ ਨਕਸ਼ਾ ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਉਹ ਸਰਕਾਰੀ ਨਕਸ਼ਾ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਰਕਬੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਰਕਬਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਸਰਕਾਰੀ ਗਲੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਉਹ ਬੰਦ ਹੈ। ਕਿਹੜੀ ਸਰਦਾਰ ਜੀ ਗਲੀ? ਆਹ ਡੀ ਪੀ ਸੀ, ਆਹ ਬੰਦ ਹੈ ਜੀ ਸਾਰੀ ਗਲੀ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਨਗਰ ਨਿਗਮ ਵਿੱਚ ਬੰਦ ਆ, ਇਹ ਸਰਕਾਰੀ ਨਕਸ਼ਾ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਕੀ ਪੈ ਗਈ ਨਗਰ ਨਿਗਮ ਨੂੰ, ਜਦੋਂ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਹੀ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਲਾਣੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ? ਜੀ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਕਢਾਏ ਜਦੋਂ ਸਾਨੂੰ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕੀਤਾ, ਦੋ ਵਾਰ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਤਿੰਨ ਵਾਰ ਕਾਰ ਪਿੱਛੇ ਆਈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕ ਦਿੱਤਾ, ਜਦੋਂ ਇਹ ਨਾ ਹੀ ਹਟਿਆ ਤੀਜੀ ਵਾਰ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਕਢਾਉਣਾ ਪੈ ਗਿਆ, ਫਿਰ ਉੱਥੇ ਮੇਰੇ ਜੋ ਕਾਰ ਪਿੱਛੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਫੀਸ ਮੰਗੀ, ਆਹ ਦੇਖੋ ਫੀਸਾਂ ਦੇ ਕਾਗਜ਼। ਕਾਹਦੀ ਫੀਸ ਦਿੱਤੀ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ? ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅਰਸੀਦ ਨਕਸ਼ਾ ਕਢਾਉਣ ਦਾ 3000 ਰੁਪਇਆ ਲਿਆ, 500 ਉਹਨਾਂ ਫੋਟੋ ਕਾਪੀ ਵੱਡੀ ਕਰਾਉਣ ਦਾ ਉਹ ਲਿਆ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਿੰਪਲ ਜੀ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਇਹਦਾ ਖੂਹ ਖਾਤੇ ਪਾਤੇ ਨੇ 3000 ਰੁਪਇਆ, ਹੁਣ ਪੁੱਛੋ ਕਿਉਂ? ਕਿਉਂ ਕੀਤੇ ਭਾਈ? ਖਾਤੇ ਕਿਉਂ ਪਾਏ? ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਤਾਂ ਵੀ ਲੱਗ ਗਿਆ, ਇਹਨੂੰ ਕੀ ਕਰਨਾ ਫਿਰ? ਇਹ ਜੀ ਹੁਣ ਇਸ ਨੂੰ ਕਾਰ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ, ਫਿਰ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਕਾਰ ਪਿੱਛੇ ਮਿਲੀ ਹੋਈ ਜਾਂ MLA ਇੱਥੇ ਦੇ ਜੋ ਮੌਕੇ ਦੇ, ਅਤੇ ਜੇਬਾਂ ਉਹਨਾਂ ਭਰੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਾਡੀ ਸੁਣਾਈ ਕੀਤੀ, ਨਾਲੇ ਨਕਸ਼ਾ ਦਿੱਤੇ, ਇਹ ਦੇਖੋ ਮੋਹਰਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ, ਆਹ ਦੇਖੋ ਭਾਈ ਜੀ, ਇਹ ਮੋਹਰ ਕੇ ਲਗਾ ਕੇ ਕਰਨਾ ਯਾਰ, ਮੋਹਰ ਤਾਂ ਲੱਗ ਹੀ ਜਾਂਦੀ ਹੋਣਗੀਆਂ। ਭਾਜੀ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਚੌਥੀ ਵਾਰ ਆ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਮਲਾ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਗੁੰਡੇ ਕਰਦੇ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਮੀਵੀਆਂ ਬਣੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਮੋਬਾਈਲਾਂ ਵਿੱਚ, ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਬਿਠਾਈਆਂ, ਜਦੋਂ ਮੁੰਡੇ ਸਾਰੇ ਕੰਮਾਂ 'ਤੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਟਾਈਮ ਆ ਕੇ ਕੰਧਾਂ ਢਾ ਜਾਂਦੇ, ਗੁੰਡੇ ਗਰਦੀ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਮੁੰਡੇ ਬਦਮਾਸ਼ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਮੋਬਾਈਲ ਸਾਡੀ ਚੈੱਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਦਿਖਾਈ ਹੈ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਮੌਜੂਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਦੀਵਾਰ ਜਿਹੜੀ ਸੀਗੀ ਨੂੰ ਤੋੜਿਆ ਗਿਆ, ਆਖਿਰ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਕੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕੀਤੀ? ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਪੁਲਿਸ ਆਈ ਮੌਕੇ 'ਤੇ, ਪੁਲਿਸ ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਆ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਢਾਇਆ, ਜਿਹੜੀ ਨਾ ਹੀ ਹਟੇ, ਫਿਰ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਨੇ ਢਾਇਆ, ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਹਟਾ ਰਹੇ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਰੌਲਾ ਪਾਇਆ, ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਲੜੇ, ਜਾਣੀ ਅਸੀਂ ਲੜਨਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਵੀ ਕਾਨੂੰਨੀ ਕਾਰਵਾਈ ਜਿੰਨੀ ਹਟਦੇ ਤਾਂ ਉਹ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ। ਉੱਥੇ ਥਾਣੇ ਬੁਲਾ ਲਿਆ, ਥਾਣੇ ਬੁਲਾ ਕੇ ਕੀ ਗੇਟ ਮਿੱਟੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਹੋ ਗਈ, ਸਾਨੂੰ 2 ਘੰਟੇ 2.5 ਬਾਹਰ ਹੀ ਬਿਠਾ ਲਈ ਰੱਖਿਆ, ਥਾਣੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਾਹਰ ਸਾਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕੱਢੀ ਰੱਖਿਆ 2.5-3 ਘੰਟੇ ਘੱਟ ਤੋਂ ਘੱਟ, ਅਤੇ 3:30-4 ਵਜੇ ਸਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਅੰਦਰ ਵੜੇ ਹਾਂ। ਫਿਰ 10-15 ਮਿੰਟ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਸਾਰ ਜੀ ਸਾਡੀ ਇੱਕ ਘਰ ਰਹਿ ਸੀ, ਤੁਹਾਡਾ ਘਰ ਹੋਵੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚੇ ਹੋਣ ਜਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਹੋਣ, ਇਹ ਗੈਰ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਸੱਚ ਦੀ ਵੀ ਉਹ ਗੇਟ ਕੱਢਣ, ਤੁਹਾਡਾ ਮਨ ਕੀ ਕਰੂਗਾ, ਕਲਪੂਗਾ ਨਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਫਿਰ ਉਹ ਝੂਠੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਕਸ਼ੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਖਸਰੇ ਨੰਬਰ ਨਹੀਂ, ਜ਼ਮੀਨ ਨੰਬਰ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਗਲੀ ਨੰਬਰ ਨਹੀਂ ਮਾਲਕਾਂ ਵੱਲੋਂ, ਅਤੇ ਉਹ ਸਾਡਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਸਾਡੇ ਨਕਸ਼ੇ ਘਰ ਪਿੱਛੇ ਸੱਚੋ ਨੇ ਫਿਰ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਉਹ ਸਾਡੇ ਨਕਸ਼ੇ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਉਹ ਕਾਗਜ਼ ਦੇਖੋ ਚੈੱਕ ਕਰੋ, ਉਹਨੇ ਬਿਲਕੁਲ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਕਾਗਜ਼ ਲਿਆਓ।
बिल्कुल इसका जिगर ही नहीं किया। कहिंदा तुसी कंध ही नहीं कर सकते, तो तुसी अपना कंध जिथे है उत्थे टिकी रहन दो। जिहड़ी अद्धी कंध अद्धे तो वध रहिंदी सी ते उन्होंने आण के उस तों बाद उन्होंने मिलजुल के आके सारी पत्ता साफ कर दिता। गुंडा गर्दी बदमाश असीं डरदे कोई नेड़े नहीं आए, ना मैं मुंडिआं नूं बुलाया भई इह कोई चीज़ मारन गया। अंदर मुड़े से कुछ समान उन्होंने कोल सी, गली में आके उन्होंने दुबारे कंध ढाई है, तो गली दीआं मूवियां साडे कोल बणीआं होईआं ने। नहीं दलजीत सिंह गरेवाल भूला कोल गए हो या MCL जदों गए हो उत्थे की कहेगा म्युनसिपल कारपोरेशन लुधियाणा? इन्हां दी तीजी वार असीं भूले कोल गए, भोले को बुलाया, इन्हां ने बुलाया, ये उत्थे पहुँचे भोले को। भोले ने मैनू फोन मारिया, मैं उत्थे पहुँचया कल्ला ही। मैं कहा सर जी देखो ये लड़ाई वार वार करता, देखो मूवियाँ ये चादर ला के आ, देखो चोरी काम कर रहा। तो जदों सारे चले जाते हैं, जदों ये वार वार कंध करता है तो सा भोले ने फिर झूठा पा दिता भाई, कहिंदा मैनू पता साडे पिंड दी जमीन बलबीर कौर ने चार बाउंड्री करके जिहड़ी कलोनी कट्टी है, तेरा हक नहीं मिलता। मैं समझ गया कहिंदा तू झूठा, इन्हां दी सुलह दे नाल तू गेट कढ़ना कढ़ सकना। जद उह कहिंदे गली महला नहीं तैयार कढ़न नूं ते फिर तुसीं क्यों तक्का करदे आ? ते जो गरेवाल साहब ने सानूं MLA दलजीत सिंह भोले ने जो मेरे नाल गल हुई उन्हें कहा लिखती रूप दे विच इक कंप्लेंट सानूं दिओ, इक कारपोरेशन च दिओ ते इक टिब्बे रोड दे आओ। उसे दिन ही मैं लिखवा के दे के आया। अच्छा, ते जो आ देखो मेरे को सारे महल्या वालों सैन किए हुए ने। अच्छा जी, ये देखो जी असं रिपोर्टा दिती हुई, साड़ी कोई सुनाई उन्हें बिल्कुल डाकूमेंट नहीं वेख्या। उल्ट मैनू कहिंदा मैं अंदर कर दूंगा, मैं परचा कटूँ 57। अच्छा, तो ये मेरे ते किस चीज़ का बनता सी? अच्छा, तो जिन्हां दे वो बनती कार्रवाई उन्होंने की नहीं, कोई दबका नहीं, कोई लेनी देनी, टोरा कुर्सियां बिठाली रखे ने, असं उत्थे बैठे रहे हैं। तुसीं पुंजे बैठे जी कि बाहर बैठे? उद्दा खड़े रहे हैं। SH तो उपर हों ACP तो हों उपर SP तो उपर हों ADCP तो उस तो उपर हों CP। तुसी इन्हां नूं मिले? असीं SHO साहब नूं मिले सीधा ही, SHO साहब दे कोल खड़े रहे। अच्छा, तो उन्हें बिल्कुल जी मैनू चा गल ही ना करने फिर चुप करा दिया करे, गल ही ना करने फिर चुप करा दिया करे। बस समझो, मैं कहा सार जी तुसी समझो गल नूं, समझो मेरे हाथ जोड़ के बेनती आ, मैं बह जावां पर महल्ले आले जिहड़े ने मैं महल्ले नाल तुर के तुसी मैनू फिर कहिंदे राजीनामा करो। मैं वो लिखती रूप दे उन्हें कर लिया, मैं राजीनामे ते सैन नहीं किते, मैं निकल आया। किन्ना ने कहा राजीनामा कर लो? पुलिस वालिया ने। इधर आ जाओ, आ जाओ, की कह रहे हो? मैं कहा थाने गए सी, SSO साहब ने बुलाया सी, SSO साहब ने कहिंदे सी भी राजीनामे वास्ते, ते राजीनामा तां भाई तां करिए ना जे साडी कोई गलती होवे। साडी गलती तां कोई है नहीं, देखो दीवार असीं कीती है, ठीक है, बंद गली है, टैल इतने तक लगी हाँ। ठीक है, ACP साहब भी मिल के आ सकते हो, 7 नंबर के उपर बैंते हैं गुरदेव जी, बहुत काबिल अफसर ने, तुम उन्होंने मिल सकते हो, मिलोंगे कि करोंगे जी? सू नहीं सर, असी हूँ दोपहर के वेले कारपोरेशन को फोन किया, कहते 2 बजे तक भी असी छुट्टी हो गई, हूँ तुम नैक्सट टाइम भी कल आयो तुम सू कंप्लेट दौ। हूँ असी सवेरे कारपोरेशन दफ्तर जावे सारे जने इकट्ठे होकर, तो उत्थे आके अपना जो भी अपना डॉक्यूमेंट उन्होंने दिखावे। बिल्कुल, तुम भी नाल हो, तुम लेडीज़ हो, तुम नाल हो, किस तरह देखते हो इस चीज़ को, किन्ना किता वीडियो दे देख रहे हैं तुम भी दोबारा तोड़िया जा रही हैं, विरोध कर रहे हो, लेकिन जो थाने गए हो, भोला जी को गए हो, तमाम अधिकारियों को मिले हो, कोई साह फड़ी किसी ने? उन्होंने यही कहा कि तुम अपनी दीवार करो, कोई नहीं असी तुहाडे नाल आ, महल्ले दे नाल हैगे आ, असी इन्हां दा साथ नहीं देंगे, तुहाडा देंगे। पर हाँ जी, वो कहिंदे तुसी दीवार अपनी पहले साड़ी 4-4 फुट बाउंड्री हुई हुई है, जदों इन्होंने प्लाट लिता उस तो पहला साड़ी बाउंड्री हुई हुई सी, इन्हां दा फर्ज बनता सी भी ये दीवार हुई हुई है, सानू इधरों रस्ता मिलता, इन्हां नूं सानू कोई पुछा नहीं। उल्टा असी अज मैं भी घर नहीं सी, साड़ियां नूहां धीआं आईआं सामने, देखो वो भी प्रैगनेंट औरत है, इन्हां ने इट्टां चलियां बदमाशी दिखाई और बाहरों बंदे लिआंदे आ साडे, देखो कोई बाहरला बंदा नहीं। लेकिन पुलिस उत्थे मौजूद सी, लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करो से, पुलिस भी सी, पुलिस की मौजूदगी दे विच नहीं, उन्होंने केड़ा अंदरों मतलब फोन लिया के गल कराई है पुलिस के नाल? इट्टा चलाईया इत्थे खड़े सी, उस टाइम आ देखो मुंडे आए हुए सी, उत्थे गड्डी खड़ी सी, गली दे विच इन्हां ने बुलाए सीगे, असी खड़े सीगे, टिट्टा एक कंध सुट गए पे सी। मकान लागी है क्या, तुहाडे को पुछना किन्ना क विरोध करदे हो इस चीज़ का? वैसे किन्ना क विरोध करदे हो इस चीज़ का? चक्कर आ रहा, मेरे BP लो हुआ पड़ा है सर। इतना है मकान असी बनाए, दोबारा रंग कलर कराए, इन्होंने तक्के नाल इतना परेशानी किए कि दोबारा हमें रंग रोगन कराना पड़ा,
डेली हथौड़े बजते थे इस पर, पानी के प्रेशर पड़ते थे, दो फिर दोबारा हमने कलर कराया। यहाँ देखो इतनी जगह है ना, ने छोड़ दिया, इधर सांप घूमते हैं, कीड़े घूमते हैं। हम लोग सोचे ये पहले से दीवार थी, बहुत पुरानी दीवार है, ऊँचा कर दिए गेट ना लगे। कल यहाँ बच्चे बैठते हैं, खेलते हैं, यहाँ इतनी परेशानी आती है। ये इतनी बड़ी फैक्ट्री, इतनी आवाज़ आएगी, यहाँ मल्लेदारी है, लोग कैसे रहेंगे? तुम्हें आपसे जाने सोच लो, असी तो काम चले जाते, बच्चे रहते हैं। अरे ने दो हम इतनी दीवार उठी थी कल, वो भी सारा तोड़ छड़े। इसको गली बिल्कुल लौट नहीं, कानूनी तौर पर कागतां तौर पर लौट नहीं है। दो गलियां बंद पड़ी हैं, इसके साथ की जो भी गली लगती हैं साथ में सारी बंद हैं, ये भी बंद थी। इन्होंने ज़बरदस्ती सारे तके नाल किया, असी मजदूरी करते हैं सारे जने, अब इस टाइम आए हैं। इन्होंने भाजी बारिशा पै रही 2-3 दिन तो इतने टीना ला के, साढ़े को वीडियो हैगी, टीना ला के इन्होंने चादर बिल्कुल बंद करके रातों रात बारिश के बच्चे, इन्होंने सानू किसी को पता नहीं, असं अंदर से अपने, इन्होंने रातों रात देखो ताज़ा गेट लगे हुआ, इन्होंने गेट अपना की कर दियो भाई जी, मांग की कर, असी प्रशासन तो और कारपोरेशन तो MLA साहब तो रिक्वेस्ट करते हैं भी साडा इस गली नू बंद कराया जाए, साडा गेट बंद कराया जाए और साडी कंध की जाए, अभी प्रशासन तो मांग करते हैं। मौके की सरकार, जो मौके की सरकार है अफसर ने, तो असं यह मंग करते हैं साडी दीवार कंध की जाए तो उन्होंने गेट ढाया जाए। असी मौके की यह मंग करते हैं, जिनी मौके की सरकार जो अफसर है उन्होंने हाथ बन के महल निवासियों अगर अभी बेनती करते हैं भी ये साड़ी कंध कराई जाए, वो तक्काशाही साढ़े जो करते हैं वो बंद कराई जाए, कानूनी कार्रवाई उन्होंने होनी चाहिए। साढ़े निके निके बच्चे सानू उन्हों का खतरा है, क्यों मुड़े जवान लेके आते हैं। मैं तुम्हें एक तस्वीर दिखा रहा कि इन्होंने जो लैटर जी लिखाई हुई हैं, मानयोग SHO साहब न लैटर दे के आए हैं महल वाले, आ फड़ लो एक बाई जी, मानयोग SHO साहब न लैटर दे के आए हैं, तो ये तुम्हें मैं दिखा रहा वा। तो दूजी जी लैटर जी है तुम दे सकते हो, तीसरी लैटर जी है पढ़ सकते हो, जोनल कमिश्नर साहब लुधियाना नगर निगम। लेकिन आखिर जून क्यों नहीं सड़क रही? आखिर जो कारपोरेशन के मुलाजम इत्थे आए थे तो उस तो बाद भी जो कारपोरेशन आती है तो उस तो बाद भी जिहड़ा ये दीवार जिहड़ी है तोड़ी जाती है। अगर कारपोरेशन ने कहता सीगा कि दीवार नहीं करनी तो डॉकूमेंट लैके आओ, तो डॉकूमेंट क्यों नहीं लैके जाया गया? लेकिन पूरा का पूरा महला भाई इत्थे ही रहिंदे हो किन्ने साल तो? अभी तो बचपन तो इत्थे रहिंदे आ जी। ये दीवार बंद सी, गली सी बंद सी? ये तो जी जिन्ने प्लाट बने ना, प्लाट बनन तो मकान बनन तो पहला दी दीवार। अच्छा। हाँ जी, सानू कलोनी जदों अही सही लिया वा उत्तों साढ़े तो भी पहले दी दीवार हो पई है, लिखती पढ़ती अही कानून के आधार नाल चलते पे हाँ, क्यों असी तां अड़ के खड़े हाँ कि कानून दे विच वह दीवार। हाँ जी, तो इन्होंने जो वीडियो बनाई उहदे विच सारा वो देख रहे कि उन्होंने हरकत की है, ओदे विच स्पष्ट हो रहा है। भाई ये नक्शा क्यों फड़ लिया हुण तुसीं, क्यों फड़ लिया जी? मैनू भी इत्थे 7-8 साल हो गए रहिंदे, ये नक्शा देखो कारपोरेशन तो पास है, डेट पढ़ो इहदे ते कारपोरेशन दी 17-15। हाँ जी ठीक है, मोर लगी सारा कुछ लगा है और नक्शे विच गली बंद है, जस्सी प्रॉपर्टी डीलर है, गली बंद है, तो ये बंदा आ के उदों बदमाशी करता है। मैं भी अज काम ते गया सी, मेरी वाइफ सी, सारी लेडीज़ सी, तो आ के 7-8 बाउंसर सीगे नाल, उस शेर राम कहना असं तोड़ांगे, जो करना तुसी कर लो, मैं तो तोड़ू तोड़ूंगा दोबारा। नाल कौन खड़ा सी? नाल उन्होंने फादर साहब सीगे, मुलाजम सीगे, उन्होंने वीडियो बनाए, उन्होंने बड़े रिस्पैक्ट ना कहे श्रीमान जी ये काम ना करो, कहना जो करना करा गल कर तू, कहना थाने भी गए सी, MLA साहब को भी गए सी, कोई कारवाई हुई नहीं। लेकिन आ महला विजयनगर ना, विजयनगर 3 नंबर गली है, 13 नंबर गली है, पिछे एक बड़ी सारी वड्डी सारी बिल्डिंग देख रहे हो जी, तुम तस्वीर दिखाई जा रही है गली, एक्चुअली पिछे एक इन्हों का मेन गेट हैगा, पिछे बैक साइड पर जो महल वाले रहते हैं उत्थे एक गेट लगा दिता गया, जो तुम वीडियो देखोगे तुम आप देख सकते हो कि जाति की जा रही है इस महल वाले नाल, उत्थे जो पुलिस की मौजूदगी होंगी है, पुलिस की मौजूदगी के भी जो लॉ एंड ऑर्डर मेनटेन करने वास्ते खड़े होंगे ने उन्होंने सामने ही दीवारा तोड़ी जाती है, कानून हाथ से लिता जाता। लेकिन SHO साहब ने जो गलबात की पहले तो उन्होंने फोन करता, जो उस तो बाद गलबात हुई उन्होंने कहा कि मामले की जांच की जाऊगी, उस तो बाद पूरा मामला दसया जाऊगा। लेकिन तुम दस दिए कि नगर निगम के जो रणधीर सिंह राणा फोन किया गया तो उन्होंने कहा कि मामला मेरे ध्यान के है, लेकिन मैं चंडीगढ़ हाँ, तो इन्होंने मैं कहा कि अपनी लैटर लैके आ तो जो बनती कार्रवाई की जाऊगी। उत्थे जो मालिक ने गलबात की, जो फैक्ट्री का ओनर उन्होंने गलबात की, तो उन्हें कहा कि कभी भी नगर निगम दो गलिया नक्शा पास नहीं करती है। लेकिन जो उन्होंने मैं पूछ अछया कि
कि तुम ये गेट जो लगा रहे हो कि लीगल है इनलीगल है, उन्होंने कहा कि लीगल है इनलीगल हैगा वह तो मैं लगवा रहा वहाँ तुम उन्हें रिकॉर्डिंग भी साफ सुन रहे हो, लेकिन ये गल आ जाती है कि आखिर महल वाले इकट्ठा होकर एक इतराज किया जा रहा है अगर सरकारी नक्शों के गली बंद है तो अपनी हंध में लैके क्यों ये दरवाजा लगाया जा रहा है कि किस चीज़ लिए करके लगाया जा रहा है, अगर कारपोरेशन इतने की कार्रवाई करेगी कि इतने बाउंड्री होगी, अगर पुलिस की मौजूदगी के ऐसा कोई काम होता पुलिस तुरंत कार्रवाई करती है, हुण देखते हैं कि कार्रवाई हो सकती है। लुधियाना तो कैमरामैन हरजीत दे नाल मैं विशाल कपूर लुधियाना लाइव। मामला की है जो पिछले को गेट में लेकर विवाद हो रहा है जरा। हाँ जी हाँ जी की है मामला की सर थोड़ा दसोगे थोड़ा सर। सर गेट भी लगा दे बिगड़ गेट की दीवार की थी नहीं अरे कोई नक्शा नुक्शा पास है जिदा गेट लगाने का अप्रूवल लिखी हो नगर निगम तो। सर सारा नक्शा पास है एनओसी सब कुछ है साढ़े को जी बिल्डिंग पास है एनओसी लैके बिल्डिंग बनाई है जी। नहीं नहीं बिल्डिंग पास जिदा महल वाले कह रहे कि नक्शा दिखा रहे कि नक्शे के जी नक्शे की गली बंद है वो नक्शा जरा दिखा रहे कोई गली गली कोई बंद नहीं जी गली कि बंद है गली बंद कर सकता कोई तुम आप समझदार आदमी हो। नहीं नहीं जिदा नक्शा दिखा रहे नक्शे से गली बंद है कारपोरेशन के मुलाजमान मेरी गल हुई है इंस्पेक्टर मेरी गल हुई है वो कहते कंप्लेट आई हुई है जी मौके से आके गेट बंद कराया सी लेकिन इन्होंने फिर गेट खोलिया कि तुहाडे को कोई प्रूफ है कि मतलब तुहानू मिलना होवे कित्थे मिल सकते हो। सर मैं तो थोड़ा बाहर है सर बीजे बाहर है बाहर आए हुए हो लेकिन ये मैं कोई नक्शा भेज सकते हो जिदा नक्शा पास किया बैक गली के गेट लगाने की परमिशन कारपोरेशन कभी भी दो गली नक्शा पास नहीं करती मतलब कारपोरेशन दे तुसी ये पूछ सकदे हो। मैं पूछ लिया सर ताई तैनू मैं फोन किया नंबर लैके इन्हां कोल जिन्होंने बुलाया सीगा लेकिन मैं चाहना कि अगर नक्शा बैग दा पास साडे कोल जिहड़ी रजिस्ट्री हैगी है ओहदी दो गलियां लिखिया होया लेकिन जो फिर सरकारी नक्शा झूठ बोल रहे सर। सर मेरी गल सुनो ना कारपोरेशन दो गलियां नक्शा पास ही नहीं करदी पूछ लो तुसी इंस्पेक्टर नूं पूछ लो दो गलियां नक्शा कारपोरेशन दो गलियां नक्शा पास नहीं करेगी लेकिन जिदा आपां लगा दित्ता गया कि कारपोरेशन ने फिर इहनूं अप्रूवल दे दित्ती है पूरा महला इकट्ठा है कारपोरेशन ने अप्रूवल दी हुई है सब की लगा लो नहीं अप्रूवल नहीं दी हुई। अच्छा मतलब फिर तुसी अपने लिए ही लगा रहे हो मतलब कारपोरेशन ने अप्रूवल नहीं दी हुई। हाँ जी चलो बहुत बहुत शुक्रिया ਭਾਜੀ ਏਦਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਐਕਚੁਲੀ ਅੱਜ ਉਹ ਕੰਪਲੇਂਟ ਮੇਰੇ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਮੈਂ ਆਫਿਸ ਸੀਗਾ ਮੇਰੇ ਹੁੰਦੇ ਤਾਂ ਆਈ ਓ ਨੀ ਰਿਟਰਨ ਚ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ। ਅੱਛਾ ਜੀ ਤੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਸਵੇਰੇ ਆਊਂਗਾ ਤੇ ਦੇਖੂਗਾ ਉਹ ਆਊਗੀ ਉਹਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਦੇਖੂਗਾ ਮੈਂ। ਨਹੀਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਕਿ ਵੀਰ ਜੀ ਕੰਪਲੇਂਟ ਦੇ ਆਏ ਆ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਹੀ ਦੇ ਕੇ ਆਏ ਹੋਣੇ ਨਾ ਸਵੇਰੇ ਦਾ 11-12 ਵਜੇ ਤੱਕ ਮੈਂ ਆਫਿਸ ਚ ਚਲੇ ਗਿਆ ਸੀ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਤਾਂ ਆਈ ਨੀ ਸੀਗੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਫੋਨ ਆਇਆ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਆਫਿਸ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਜਾ ਕੇ ਦੇ ਆਓ ਉਹ ਆਇਆ ਲੇਟ 2 ਵਜੇ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਅੱਜ ਕੱਲ ਬੰਦ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਬਿਲਕੁਲ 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 ਪਹਿਲੇ ਟਾਈਮ ਦੇਖੂਗਾ ਦੂਜੀ ਪਾਰਟੀ ਵੀ ਅੱਜ ਆਈ ਸੀ ਵੈਸੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਡਾ ਨਕਸ਼ਾ ਪਾਸ ਹੈ ਮੈਂ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਨਕਸ਼ਾ ਵਗੈਰਾ ਦਿਓ ਉਹ ਅਰਪਣੀ ਦਾ ਚਲੋ ਮੈਂ ਕਹਿ ਦਾ ਮੈਂ ਨੋਟਿਸ ਕੱਢੂਗਾ ਨਾ ਰਿਟਰਨ ਚ ਜੇ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਰਿਟਰਨ ਚਾਹੀਏ ਰਿਟਰਨ ਚ। ਰਣਵੀਰ ਜੀ ਅਗਰ ਨਕਸ਼ਾ ਕਾਰਪੋਰੇਸ਼ਨ 2 ਗਲੀਆਂ ਦਾ ਕਦੀ ਪਾਸ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ ਮੈਂ ਮਾਲਕ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ ਮਾਲਕ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਲੀਗਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਤੋਂ ਤੇ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਕਹਿੰਦੇ ਇਲੀਗਲੀ ਖੋਲ ਰਹੇ ਸੀ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਪਿਛਲਾ। ਅੱਛਾ ਮਾਲਕਾਂ ਨੇ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਹੈ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਉਹੀ ਚਲਾਵਾਂਗਾ ਮੈਂ ਖਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਗਰ ਇਨਲੀਗਲ ਤੌਰ ਤੇ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਬਣਾਇਆ ਜਾਵੇ ਕਾਰਵਾਈ ਕੀ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ ਸਰ ਉਹਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰਨ ਦੀ ਜੋ ਵੀ ਪ੍ਰੋਸੀਜਰ ਨੋਟਿਸ ਦੇ ਕੇ ਜੀ ਅਗਰ ਪ੍ਰੂਫ ਲਾ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਆਪਾਂ ਨਾਲ ਜੋ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦੇਣਗੇ ਜੀ ਲਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨੋਟਿਸ ਕੱਢ ਕੇ ਜੋ ਕਾਰਵਾਈ ਹੋਊਗੀ ਉਹ ਕਰ ਦਾਂਗੇ।